दोस्तों आज के इस वीडियो में फाइनली हम एक सिस्टम बिल्ड करने वाले हैं। काफ़ी टाइम से हम वेट कर रहे थे 5600G के सिस्टम बिल्ड का, एपीयू सिस्टम बिल्ड। बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट भी कर रहे थे, ठीक है। तो अब मैं दो वीडियोस बनाऊंगा, दो अलग अलग कैटेगरी के यूज़र को ध्यान में रख के। उसका ये पहला वीडियो है, ठीक है। दो को सेपरेट करने का रीज़न यही है क्योंकि एक में ही सब कुछ इंक्लूड करूंगा ना तो वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, शायद मैं बना भी नहीं पाऊंगा और बहुत कन्फ्यूजिंग भी हो जाएगा और बहुत सारे लोग उसको शायद देख भी ना पाए, लंबा हो जाए या कन्फ्यूजिंग भी हो सकता है। बहुत सारी चीज़ें हैं वो मतलब उनको समझ में ही ना आए, ठीक है। इसलिए मैं सेपरेट रखना चाहता हूँ। तो ये जो पहला वीडियो है आज हम बिल्ड करेंगे विदाउट जीपीयू, और दूसरा जो वीडियो बिल्ड करेंगे, दूसरा वीडियो में जो सिस्टम बिल्ड करेंगे वो विथ जीपीयू करेंगे, ठीक है। दो अलग अलग कैटेगरी के यूज़र हैं। अब ये जो पर्टिकुलर बिल्ड हम करने जा रहे हैं वो एक एपीयू के साथ करने जा रहे हैं, ऐसे यूज़र के लिए जिसको सिस्टम में ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगाना है, ठीक है। जिसका बजट बहुत लिमिटेड है, कम बजट है, या तो फिर उसकी जो जीपीयू की रिक्वायरमेंट है उतनी ज़्यादा नहीं है, ऑनबोर्ड जीपीयू जो मिलता है वो उसके लिए मोर देन इनफ है, या तो ऐसा यूज़र जिसको अभी जीपीयू नहीं लगाना है, उसके पास अभी जीपीयू का बजट अवेलेबल नहीं है, लेटर ऑन उसमें ऐड करेगा सिस्टम में। तो ये सारे कैटेगरी के यूज़र को ध्यान में रख के आज का सिस्टम बिल्ड, सिस्टम डिज़ाइन हम करने वाला है, ठीक है। जो अगला वीडियो होगा वो होगा डेडिकेटेड जीपीयू वाला वीडियो, मतलब उसमें जीपीयू हम ऐड करेंगे ऐसे यूजर्स के लिए जिसका बजट भी अलाउ करता है, जीपीयू खरीदना चाहता है, अभी खरीदना चाहता है, उसकी जीपीयू की जो रिक्वायरमेंट है उसके वर्क फ्लो की वो ज़्यादा है, उसको जीपीयू की ज़रूरत है। ऐसे यूज़र के लिए अगला वीडियो हम बिल्ड करेंगे, अगला सिस्टम। उसमें थोड़े से कंपोनेंट है वो चेंज हो सकते हैं, और पहले ही बता देता हूँ ये सारे के सारे कंपोनेंट जो मैं वीडियो में आपको बताऊंगा वो रेफरेंस के लिए है, ठीक है। आप अपने हिसाब से, अपनी समझ के हिसाब से भी बहुत सारे चेंजेस कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि मैंने बोला यही लेना तो आपको वही लेना है, ठीक है। आपको कोई कंपोनेंट है वो उससे सस्ते में मिल जाता है तो आपको डेफिनेटली उसके साथ जाना चाहिए, लेकिन जो ओवरऑल वीडियो को देखोगे और जो लॉजिक होता है कंपोनेंट सिलेक्शन का वो आपको समझ में आ जाएगा ना, तो आगे की कहानी आपके लिए बहुत इजी हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं सीपीयू की। सीपीयू में हमने सिलेक्ट किया है, जैसे मैंने पिछले वीडियो में कहा था 5600G 6 कोर 12 थ्रेड है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है 6 कोर 12 थ्रेड का सीपीयू का, और इसमें ऑनबोर्ड वेगा की 7 कंप्यूट यूनिट भी मिलती है जिसका परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है कंपेयर टू इंटेल के जो यूएचडी ग्राफिक्स आते हैं ना, उससे तो ये 3-4 गुना तक परफॉर्म करता है ऑनबोर्ड जो जीपीयू होता है इसका, ठीक है। तो सीपीयू में हमने इसको सिलेक्ट किया है। अब इसमें ऑनबोर्ड जीपीयू है तो डेडिकेटेड जीपीयू लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी तो कोई ज़रूरत नहीं है। लेटर ऑन अगर आप ऐड करना चाहो तो आप कर सकते हो, ठीक है। अगर आपका बजट 13.5 के आसपास है सीपीयू का तो आप ये पर्टिकुलर सीपीयू ले सकते हो, और अगर आप उससे भी कम बजट में हो, लिमिटेड बजट पे हो और आपका बजट इतना ज़्यादा नहीं है तो आप 4600G के साथ भी जा सकते हो जो अभी 11 में मिलता है। इन दोनों ही सीपीयूज़ की प्राइस बहुत कम हुई है। जब मैंने लास्ट वीडियो बनाया था तब ये 11.5 के आसपास चल रहा था और वो वाला था वो 14, 14.5 का चल रहा था। अभी उसकी प्राइस देखो 13.5 हो गई है और ये 11 में। तो दोनों ही जो एपीयूज़ हैं वो अपनी अपनी प्राइस को जस्टिफाई करते हैं। 11 में ये जो एपीयू है वो किसी भी एंगल से बुरा नहीं है, और 13.5 में ये भी किसी भी एंगल से बुरा नहीं है, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो, अगर आप चाहो कम बजट है तो इसके साथ भी जा सकते हो, ठीक है। तो सीपीयू की बात जहाँ तक हो गई। अब मदरबोर्ड की अगर हम बात करें, मदरबोर्ड में कैसा है कि AM4 सॉकेट का कोई भी मदरबोर्ड लो, उसका बायस अपडेट करो, आप ये दोनों ही एपीयूज़ उसमें लगा सकते हो। अब ये दोनों ही एपीयूज़ में PCI एक्सप्रेस की जनरेशन 3 मिलती है, तो नेसेसरी नहीं है कि आपको B550 वाला लगाना, ठीक है। अगर आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, कोई इशू नहीं है, लेकिन B450 भी मोर देन इनफ है। तो B450 वाला कोई भी मदरबोर्ड आप फाइंड आउट करो। ये तो मैं रेफरेंस के लिए अमेजोन पर आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन अगर आप अपनी लोकल मार्केट में भी सर्च करते हो, कोई अच्छा सस्ते मिल जाता है तो उसका बायस अपडेट करके दोनों के दोनों ही एपीयूज़ आप चला सकते हो। और अगर आपको नहीं कोई मिलता है, आपको B550 में जाना है तो आप जा सकते हो, लेकिन थोड़े से, मेरे अकॉर्डिंग टू मैं बता रहा हूँ, थोड़े से पैसे बढ़ जाएंगे जिसका आपको कोई भी एडेड बेनिफिट मिलेगा नहीं। तो इन दोनों ही एपीयूज़ में जैसे मैंने कहा Gen 3 मिलती है, उसके लिए जो B450 वाला कोई भी मदरबोर्ड होगा ना वो मोर देन इनफ है। लेकिन अगेन B450 में अभी बहुत सारे ऑप्शन नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो आपको मतलब जो एडेड बेनिफिट्स है या कुछ फीचर्स ऐसे होते हैं जो B550 वाले मदरबोर्ड पे ही मिलते हैं, तो फिर आपको B550 वाला भी लेना चाहिए, कोई भी इशू नहीं आएगा, ठीक है। तो ये तो हो गई मदरबोर्ड की बात। ओके, उसके बाद बात करते हैं रैम की। अब रैम में ना यहाँ पे हमारे पास बहुत सारी वैरायटी है क्योंकि हम बहुत सारे यूज़र्स की बात कर रहे हैं, कोई पर्टिकुलर एक कैटेगरी के यूज़र की बात नहीं कर रहे हैं। अगर आपको पता है कि आपका रैम का यूसेज कम है, मतलब 8GB रैम है, वो आपके लिए काफ़ी है, मोर देन इनफ है, ठीक है। तो आपको डेफिनेटली 8GB का सिंगल जो स्टिक है वो खरीदना चाहिए। ये देख लो किंगस्टन की फ्यूरी रैम है, 8GB 3200 मेगाहर्ट्ज़ CL16 2150 में मिल जाएगी, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया डील है, ठीक है। 2150 से कम में मुझे कोई भी अमेजोन पे दिखी नहीं, वरना वो मैं इंक्लूड करता है यहाँ पे। अगर प्राइसेस कम होते हैं फ्यूचर में, अगर आप देख रहे हो तो देख लेना अपने हिसाब से, अपने हिसाब से भी रिसर्च करना चाहो तो आप कर सकते हो। मैं तो ये रेफरेंस के, जैसे मैंने कहा बिगिनिंग में मैंने बोल दिया कि रेफरेंस के लिए दिखा रहा हूँ। अगर आप अपने हिसाब से बहुत सारे मॉडिफिकेशन कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपको कंफर्म पता है कि आपको 8GB की ही रैम चाहिए तभी, अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे 8GB से ज़्यादा की ज़रूरत पड़ सकती है तो आप 16GB की रैम भी खरीद सकते हो। और आपको कंफर्म पता है कि मुझे ड्यूअल चैनल का सपोर्ट चाहिए, ठीक है। डेफिनेटली अगर गेमिंग करने वाले हो या ऐसा कोई भी वर्क फ्लो करने वाले हो जहाँ पे ज़्यादा बैंडविड्थ की रिक्वायरमेंट है, ड्यूअल चैनल में अगर आप डिवाइड करते हो तो पैसे थोड़े से बढ़ जाएंगे लेकिन बैंडविड्थ डबल
हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ भी कंसिडर करना। तो ड्यूअल चैनल में जाना है तो ड्यूअल चैनल, ये भी देख लो कोर्सेर का सिंगल स्टिक है, सिंगल 16 GB का, ये भी 4000 के आसपास है। लेकिन ड्यूअल चैनल में अगर आप जाते हो तो 2 अलग अलग स्टिक आपको मिल जाएगी, पूरी रैम किट है। ये 16 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है, XPG की RGB रैम है, 4800 रुपीज़ में अभी मिल रही है, जो कि बुरी डील नहीं है, ठीक है। 5000 के आसपास आपको, अगर आप सिंगल स्टिक में जाओगे ना 8 GB में तो 2000 से 2200 मिल जाएगी। अगर सिंगल स्टिक में ही 16 GB में जाओगे तो 4000 के आसपास मिल जाएगी। और ड्यूअल चैनल में जाते हो 16 GB में तो आपको 5000 के आसपास रैम किट एक अच्छी क्वालिटी की मिल जाएगी, ठीक है ना। तो ये भी ऑप्शन के लिए कंसिडर कर सकते हो। उसके बाद ये भी है XPG की D60G, ये 16 GB की RGB रैम किट है, 3200 मेगाहर्ट्ज़ की वही, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों जो CPUs है ना वो 3200 मेगाहर्ट्ज़ सपोर्ट करते हैं, और जो 4600G है वो मैक्सिमम 32 GB ही सपोर्ट करता है। तो ये चीज़ कंसिडर करना, अगर आपको 32 GB से ज़्यादा रैम की रिक्वायरमेंट पड़ती है, ऐसा कोई कुछ स्पेशल कर रहे हो, तो डेफिनेटली फिर आपको 5600G के साथ जाना चाहिए। मैंने वो डेडिकेटेड वीडियो भी बना रखा है, चैनल पर जाके चेक करना, ताकि आपको सारी कहानी समझ में आ जाए, ठीक है। तो रैम में बहुत सारे ऑप्शन जैसे मैं बोल चुका हूँ, इसके अलावा भी आप अपनी तरफ से भी एक्सप्लोर कर सकते हो अगर करना चाहो, और कोई इससे भी बेटर डील मिलती है आपको, एक बढ़िया रैम किट इससे भी कम प्राइस मिल जाती है, तो डेफिनेटली आपको उसके साथ जाना चाहिए। और यहाँ पे मैं कोई भी फिर इससे ऊपर की मैं रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता, मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ कि ये दोनों जो APUs हैं उसमें 16 GB की रैम मोर देन इनफ होगी मैजॉरिटी यूजर्स के लिए, ठीक है। लेकिन जैसे मैंने कहा, एडिशनली कोई एक्सेप्शनली ऐसा कुछ काम कर रहे हो जिसमें 32 GB या 64 GB की जरूरत पड़ती है, तो फिर आप अपने हिसाब से भी रैम फाइंड आउट करके अपने सिस्टम में लगा सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको समझ में आ गया होगा कि रैम का सिलेक्शन हमें कैसे करना है। ओके, उसके बाद बात करते हैं SSD की। बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। अब हम B450 लगाते हैं या B550 लगाते हैं, दोनों में ही M.2 NVMe का सपोर्ट है, M.2 स्लॉट अवेलेबल होगा ही, एटलीस्ट एक तो होगा ही। आप कोई भी मदरबोर्ड सिलेक्ट करो, हो सकता है एक से ज़्यादा भी हो, लेकिन हम बजट कैटेगरी की बात कर रहे हैं तो मेजॉरिटी यूजर ऐसे ही होंगे जो बजट कैटेगरी का मदरबोर्ड माइक्रो ATX सिलेक्ट करेंगे, तो उसमें एक तो होगा ही, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी गलती से SATA SSD मत खरीद लेना या M.2 SATA भी मत खरीद लेना, आपको अनडाउटेडली M.2 NVMe ही लगानी है और Gen 3 वाली ही लगानी है, ठीक है। 5600G में और 4600G दोनों में ही Gen 3 का ही सपोर्ट है, तो आपको Gen 3 वाली, Gen 3/4 वाली NVMe कोई भी लगा सकते हो। अब उसमें DRAM है नहीं है वो एक ऑप्शनल चीज़ है, लेकिन Gen 3/4 में बेस्ट क्वालिटी के NVMe की बात करूँ ना मैं, Gen 3/4 में सबसे बढ़िया क्वालिटी की SSD मुझे लगती है प्राइस टू परफॉर्मेंस वाइज WD की, जो SN570 है, ठीक है। इसका 250 GB वाला मॉडल अभी आपको 2400-2500 के आसपास मिल जाएगा, 2500 के आसपास, ठीक है। अगर आप 500 GB में जाना चाहते हो तो 3700 रुपीज़ में आपको मिल जाएगी, बहुत बढ़िया क्वालिटी की SSD है। और 1 TB में 6400 में आपको 6360 है ये, लेकिन 6400-6500 के आसपास इसका प्राइस रहता है, ठीक है। तो बहुत बढ़िया क्वालिटी की SSD है, लेकिन ये DRAM लेस SSD है। अगर आप Gen 3/4 में ही DRAM वाली SSD में जाते हो ना, जैसे कि सैमसंग वाली है, लेकिन वो ओवर प्राइस्ड हो जाती है, इसलिए मैं यहाँ पर रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। ये जो SSD है अभी ये डील में होने की वजह से इसके प्राइस कम है। ये एसर की फाइनेस्ट क्वालिटी की Gen 3/4 पे चलने वाली SSD है, इसमें DRAM भी है, TLC NAND फ्लैश मेमोरी है और TBW भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो, लेकिन अगर आपको चाहिए कि मुझे नहीं DRAM वाली ही SSD चाहिए Gen 3 में ही, तो फिर ये SSD को मैं रेकमेंड करूँगा, क्योंकि मैं अगेन जैसे मैं कह रहा हूँ सैमसंग वाली को रेकमेंड नहीं करूँगा। सैमसंग 970 EVO प्लस वो बहुत ओवर प्राइस चल रही है, ठीक है, ऑलमोस्ट Gen 4 के प्राइस पर मिल रही है। अगर इतना ही आपका बजट अलाउ करता है ना, तो फिर Gen 4 वाली SSD भी ले लेना, वो Gen 3 में चल जाएगी, कोई इशू नहीं है। ऐसा नहीं है कि Gen 4 वाली अगर आप यहाँ पे सिलेक्ट करते हो तो इस पर्टिकुलर बिल्ड के साथ नहीं चलेगी, चल जाएगी, लेकिन उतना परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा, ठीक है, जितना मतलब वो 7 GB के आसपास टच करती है। जैसे कि आप 850 ले लेते हो, वो DRAM वाली SSD है, TLC NAND फ्लैश मेमोरी है और TBW भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर दिया। लेकिन Gen 3 वाले मदरबोर्ड पे लगाओगे तो वो आपको 7 GB का परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा, 3 GB के आसपास ही उसका परफॉर्मेंस मिलेगा, ठीक है। तो एक्स्ट्रा पैसे वहाँ डालने का कोई मतलब नहीं है, इसीलिए कह रहा हूँ कि कम से कम बजट में हम सिस्टम डिज़ाइन कर रहे हैं ना, तो मेजॉरिटी यूज़र के लिए तो जो SN570 मोर देन इनफ है। लेकिन अगर आप मतलब पर्टिकुलरली जाना ही चाहते हो कि नहीं मुझे DRAM वाली ही SSD चाहिए Gen 3/4 में, तो ये SSD अभी आपको 45% का कूपन होने की वजह से 3.9 में मिल जाएगी, ठीक है। आप देखो ये 500 GB वाली 3.7 में है, 200 रुपये यहाँ पे ज़्यादा है, DRAM मिलती है, तो ये बेटर ऑप्शन है, ठीक है। और 1 TB में जाना चाहते हो तो ये 15,000 पे 45% का कूपन लगाते हो तो 8.3 में ये SSD भी आपको मिल जाएगी, जो कि DRAM वाली SSD है। जो सैमसंग की 980 है वो भी DRAM लेस है, इसीलिए मैं आपको 570 दिखा रहा हूँ, ठीक है। अगर आप चाहो तो 980 के साथ भी जा सकते हो, लेकिन 980 की प्राइस कंपेरेटिवली इससे ज़्यादा है, ठीक है। तो सारी चीज़ें अपने हिसाब से भी एक्सप्लोर करो और जो SSD आपको परफेक्ट लगती है इस पर्टिकुलर सिनारियो में उसको चूज़ करो और उसको सिस्टम में लगाओ, ठीक है। अब जो हार्ड ड्राइव है ना वो एडिशनल है, मतलब ऑप्शनल है। अगर आप लगाना चाहो, जैसे आपने 500 GB की या 1 TB की SSD लगा ली है एज अ बूट ड्राइव, ठीक है, और उसके बाद भी आपको स्पेस चाहिए और आपको एडिशनल फाइलें स्टोर करनी है, तो आप सिस्टम में हार्ड ड्राइव लगा सकते हो। आपकी रिक्वायरमेंट शायद ऐसी है कि नहीं वो जो SSD लगाई वो मेरे लिए काफ़ी है, मुझे एडिशनल खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप नहीं भी लगाओ,
लगाओ, बाद में भी लगाना चाहो तो लगा सकते हो, ठीक है। इसका और GPU का दोनों का ही ऐसा है कि बाद में लगा सकते हो इस पर्टिकुलर बिल्ड में, या बढ़ाना चाहो तो भी बढ़ा सकते हो। मतलब अभी 500 GB की SSD लगा ली, उससे आपका काम चल जाएगा। बाद में अगर आपका बजट प्रॉपर अवेलेबल होता है तो 1 TB की, 2 TB की या 4 TB की हार्ड ड्राइव भी लगा सकते हो। एडिशनल जो डेटा होता है ना, जो बड़ी बड़ी फाइलें होती है उसको स्टोर करने के लिए, ठीक है। तो SSD हार्ड ड्राइव दोनों लगा के हम सिस्टम का परफॉर्मेंस बढ़ा सकते हैं। अगर आप बड़ी SSD ले लेते हो तो फिर आपको हार्ड ड्राइव लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन ऑप्शन के लिए आपको दिखा रहा हूँ। अगर आप लगाना चाहो तो ये 1 TB की 7200 RPM वाली ड्राइव है, तोशिबा की, 3300 रुपीज़ में अभी डील में होने की वजह से मिल रही है। और इसकी जो 2 TB वाली है वो अभी नॉर्मल प्राइस में है, इसलिए 47 में है, लेकिन जब वो डील में होती है ना तो 46 में या 45 44 में मिल जाती है 2 TB की, ठीक है। तो अगर आप ले रहे हो ना, एक 1 TB की ले रहे हो और 3300 रुपये डाल रहे हो, तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि थोड़े पैसे और डाल दो और 2 TB में जाओ, ताकि डबल स्पेस आपको मिल जाए, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं पावर सप्लाई की। अब यहाँ पे हम, जैसे मैंने बिगिनिंग में कहा कि कोई डेडिकेटेड GPU ऐड नहीं कर रहे हैं, ठीक है, एक APU बिल्ड है। तो ये जो हमने APU सिलेक्ट किया है, चाहे 4600G के साथ जाते हो, चाहे 5600G के साथ जाते हो, या कोई भी ऐसा CPU सिलेक्ट करते हो जिसका जो TDP है वो 65 वाट प्लस नहीं है, और उसमें उस पर्टिकुलर सिस्टम में ग्राफिक्स कार्ड भी ऐड नहीं करने वाले हो, तो हमारे लिए 450 वाट का कोई भी रेप्यूटेड ब्रांड का पावर सप्लाई मोर देन इनफ होगा। अगर हम उसमें GPU ऐड करते हैं, या इवन आप अभी सिस्टम डिज़ाइन कर रहे हो और बाद में ऐड करने वाले हो, तो अभी आप एक 600 वाट के पावर सप्लाई के साथ जाना। लेकिन अभी ये जो मैं सिस्टम डिज़ाइन कर रहा हूँ उसमें मैं GPU ऐड नहीं कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ 450 वाट का पावर सप्लाई, ठीक है। अब ये तो मैं रेफरेंस के लिए आपको दिखा रहा हूँ, एनटेक का 450 वाट का 80+ पावर सप्लाई है, 80+ वाइट है ये, ठीक है। तो 450 वाट ये डिलीवर करेगा और 80+ की एफिशिएंसी भी मिलेगी। बिल्कुल 80+ वाइट है, प्योर वाइट होता ना, कोई भी सिल्वर गोल्ड ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप सिल्वर या गोल्ड में जाओगे तो हो सकता है प्राइस भी यहाँ पे बढ़ जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बजट सिस्टम में ऐसा सिल्वर या गोल्ड में जाना, मतलब मेरे हिसाब से सही नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप जाना चाहो 80+ गोल्ड में जाना चाहो आप जा सकते हो, और पावर सप्लाई का वॉटेज बढ़ाना चाहो आप 450 से 500 वाट, 550 या 600 में जाना चाहो तो भी जा सकते हो। जैसे जैसे सारी चीज़ें बढ़ती जाएगी ना, ऐसे ऐसे प्राइस भी बढ़ती जाएगी, लेकिन बिल्कुल मिनिमल में रखते हुए ये पर्टिकुलर जो पावर सप्लाई है वो सिलेक्ट कर रहा हूँ। 2439 में मिल रहा है, उस पर 122 रुपये का कूपन भी अप्लाई होगा, तो ये 2200 रुपये के आसपास, 2100-2200 में हमें पड़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं केस की। अब केस की जो रिक्वायरमेंट है या जो सिलेक्शन है वो कम्प्लीटली मैं आप पे छोड़ता हूँ। आपको जैसा केस के मामले में ऐसा है ना कि बहुत अलग अलग वैरायटी ऑफ केसेस मिलते हैं, बहुत सारे यूज़र भी होते हैं। कोई यूज़र ऐसा है जिसको बिल्कुल सिंपल केस चाहिए तो उसको 2-2.5 हज़ार में भी मिल जाएगा। कोई यूज़र ऐसा है कि उसको RGB लाइटिंग वाला जो मतलब वो फैंसी टाइप का केस चाहिए तो वो थोड़ा सा महंगा भी मिल सकता है। लेकिन 2 ऑप्शन मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये जो 3000 के आसपास आपको केस मिल जाएगा, बहुत डिसेंट है। RGB लाइटिंग स्ट्रिप भी है बिल्कुल बिगिनिंग में, ठीक है। प्री इंस्टॉल्ड एक फ़ैन आएगा इसमें 120 mm का। हो सकता है कोई आप ऐसा केस भी सिलेक्ट करो जिसमें रेडीमेड 2-3 या उससे भी ज़्यादा फ़ैन आते हैं, ठीक है। तो वो अपने हिसाब से भी थोड़ा रिसर्च करना, लेकिन 3000 में मुझे ये केस सही लग रहा है। उससे ज़्यादा में जाना चाहते हो तो ये देख लो 4000 में ये गैलेक्सी का केस है जो मुझे अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा केस है। स्पेस भी काफ़ी है, तो फ्यूचर में ग्राफिक्स कार्ड और ऐसा कुछ भी ऐड करते हो या मल्टीपल हार्ड ड्राइव ऐड करते हो तो भी केस डिसेंट है, ठीक है। तो केस का सिलेक्शन कंप्लीटली मैं आप पे छोड़ रहा हूँ। और भी बहुत सारे कंपोनेंट है, जैसे बिगिनिंग में मैंने कहा कि इसमें आप दुनिया भर के चेंजेस कर सकते हो। ऐसा नहीं कि मैंने ये बोला तो आपको वही लेना है। जैसे पावर सप्लाई, आपको कोई इससे बेटर पावर सप्लाई मिल जाता है। अब मैं ये भी बता देता हूँ, बहुत सारे लोग पैसे बचाने के चक्कर में पावर सप्लाई में ना कटौती करते हैं। मतलब जो वो लोकल चीप पावर सप्लाई होते हैं ना, जिसपे 400-500 वाट या उससे भी ज़्यादा की लिखा होता है, लेकिन सिर्फ वो लिखा ही होता है, ठीक है। उस पर कोई भी 80+ सर्टिफिकेशन नहीं होता। तो मैंने डेडिकेटेड वीडियोस पास में बहुत बना रखे हैं, लेकिन यूज़र ने देखे नहीं होते, इसलिए यहाँ पे ये सारी चीज़ें समझानी पड़ती है। लेकिन मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि कोई भी पावर सप्लाई लो, एटलीस्ट 450 वाट का होना चाहिए मिनिमम, और 80+ सर्टिफिकेशन होना चाहिए, वो रेप्यूटेड ब्रांड का पावर सप्लाई होना चाहिए, ताकि बाद में आगे चल के आपको कोई दिक्कत ना आए। इस पर 400-500 सिर्फ लिखा हुआ है, उससे आप ये मत मान लो कि वो उतना डिलीवर करेगा, ठीक है। जो चीप पावर सप्लाई आते हैं जो कि कई बार 1000-1500 में मिल जाता है, थोड़े से पैसे ज़्यादा डालो, ठीक है। बहुत लिमिटेड जाओगे ना, बहुत कम बजट में, तो हो सकता है बाद में फिर आपको पछता हो। ऐसा नहीं करना हमें, बहुत ज़्यादा ओवर प्राइस भी नहीं जाना है, लेकिन एक अच्छे सिस्टम डिज़ाइन हम करना है अच्छे पैसों में, ताकि लेटर ऑन हमें रिग्रेट ना करना पड़े। लेटर ऑन कोई नया कंपोनेंट ऐड करना है तो हम मतलब उसमें कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। सो आई होप कि मैंने आपको जो भी बताया, जो भी समझाया, समझ में आ गया होगा। लेकिन फिर भी कोई इशू है इसमें, बहुत सारे क्वेश्चन अभी भी राइज होंगे, मुझे पता है। ये 10-12 मिनट के वीडियो में पूरा सिस्टम डिज़ाइन करना, समझाना, उसके पीछे का लॉजिक समझाना, बहुत सारे हमारे पास ऑप्शन भी अवेलेबल है, तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है। आप अपनी तरफ से भी रिसर्च करो, बहुत सारे पार्ट्स आपको और भी मिलेंगे। मार्केट में सर्च करोगे, ऑनलाइन मार्केट, ऑफलाइन मार्केट, अपनी लोकल मार्केट, ठीक है, या इवन सेकंड हैंड की जो मार्केट होती है उसमें भी, तो आपको बहुत सारे नए नए पार्ट्स मिलेंगे। आप अपने हिसाब से भी यहाँ पर बहुत सारे मॉडिफिकेशन कर सकते हो। मैंने जैसे कहा, ऐसा नहीं है कि मैंने बोला आपको यही
लेना है तो आपको स्ट्रिक्टली वही लेना है, ठीक है। तो CPU में जैसे मैंने 2 ऑप्शन बताए, CPU को चेंज मत करना क्योंकि अभी हम GPU ऐड नहीं कर रहे हैं, तो ऐसा ही आपको CPU सिलेक्ट करना पड़ेगा जिसमें ऑनबोर्ड GPU हो। तो 4600G और 5600G ही है, ठीक है। तो उसके साथ जाके फिर जैसे मदरबोर्ड में आपको B450 में कोई प्रॉपर ऑप्शन नहीं मिलता, बहुत सारे यूजर ने मुझसे शिकायत की है कि सर B450 में अभी प्रॉपर ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, तो आप B550 के साथ भी जा सकते हो। और अगर आपको B450 कोई अच्छा सा मिल जाता है अच्छे लिमिटेड बजट में और जो आपको चाहिए वो सारे के सारे पॉड, सारे के सारे जो चीज़ें हैं स्पेसिफिकेशन वाइज वो सारी उसमें मिल जाती है, तो वो मोर देन इनफ है। उसका बायोस अपडेट करो और गुड टू गो, ठीक है। SSD में जैसे मैंने कहा अगर आपको कोई इससे बेटर SSD मिल जाती है, वैसे मैं कम्युनिटी टैब पे बताता ही रहता हूँ, लेकिन फिर भी आप अपने हिसाब से रिसर्च कर रहे हो, आपको मिलती है कोई उससे बेटर SM570 से, तो आप वो भी लगा सकते हो। रैम में भी जैसे मैंने कहा अगर आपको सिंगल स्टिक चाहिए, आपको पता है 8GB चाहिए तो 8GB मोर देन इनफ है, लेकिन 16GB में जाना है तो बहुत सारी रैम स्टिक आपको मिलेगी, रैम किट आपको मिलेगी, ठीक है ना। तो कोई बेटर रैम किट आपको वैल्यू फॉर मनी मिल जाती है तो आप उसके साथ भी जा सकते हो। जैसे बहुत सारे मॉडिफिकेशन हो सकते हैं, लेकिन इस वीडियो को बनाने का जो मेरा इंटेंशन था वो यही था कि ऐसे यूजर के लिए मैं सिस्टम डिजाइन करूं जिसके पास प्रॉपर बजट अवेलेबल नहीं है या लिमिटेड बजट है, जिसको GPU नहीं लगाना है या बाद में लगाना है, ये सारे कैटेगरी के जो यूजर है ना उसके लिए मैंने सिस्टम डिजाइन किया है। आई होप समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी कोई इशू है तो पूछो, आई विल डेफिनेटली आंसर यू। थैंक यू सो मच।